सब्सक्राइब कीजिए रिएक्शन कुड़ी को और बेल आइकन को क्लिक कीजिए मेरे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल रिएक्शन कुड़ी। दोस्तों, आप लोग कैसे हैं मुझे बताइएगा। एंड इनकेस आप जानना चाहते हो, मैं भी अच्छी हूँ दोस्तों। एंड आज एक बहुत ही स्वीट सा वीडियो लाई हूँ। स्वीट इसलिए बोल रही हूँ बिकॉज इट्स समथिंग रिलेटिंग टू जानवर। एंड आप लोगों को तो पता ही रिएक्शन कुड़ी को जानवर कितने पसंद है। यस दोस्तों, मुझे सारे जानवर बहुत क्यूट लगते हैं एंड स्पेशली वो पेट वेट तो अलग ही क्यूटनेस है उनका। बट हाँ, जो वाइल्ड लाइफ में भी रहते हैं जानवर, मुझे तो वही लगता है यार। मैं जब भी देखती हूँ कोई जानवर ने अटैक किया है वाइल्ड लाइफ में, किसी को मार दिया, अपने ओनर को मार दिया, ये सब मुझे बहुत खटकता है। बिकॉज मैं बहुत क्लोजली रही हूँ पेट्स के साथ एंड मुझे पता है चाहे जितना भी खूनखार पेट हो जाए, वो अपने ओनर्स को कभी उस लेवल पे हार्म नहीं कर सकता। एनीवेज, आज का टॉपिक एकदम अलग है। मैं जो बात कर रही हूँ तो मैं बता दूँ, इस वीडियो का नाम है किस जानवर को शैतान दिखते हैं, 100% प्रूफ विच एनिमल कैन सी डेविल, लाइव एक्सपेरिमेंट दोस्तों। सो इट्स सो नाइस है ना, हमें पता चलेगा कि कौन से एनिमल एज सच। तो मुझे जितना पता है बहुत सारे एनिमल्स को ये भनक लग जाती है बिकॉज अल्लाह सुब्हान ताला ने सारे एनिमल्स के अंदर बस अकल ही थोड़ा सा कम दिया होगा, बट बहुत सारे 6 सेंस, 7 सेंस, 8 सेंस, इतना सारे सेंसेस डाल दिए हैं। बिकॉज आप देखो ना, कोई भी नेचुरल कैलामिटी होने से पहले भी जानवर को भनक लग जाते हैं, तो ऑब्वियसली उनका जो हियरिंग डेसिबल्स होते हैं, उनका आँख का जो आई साइट होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं, नाइट विजन्स बहुत स्ट्रॉन्ग होते हैं। सो दीज आर द रीजंस इट्स वेरी मच पॉसिबल कि वो लोग डेविल्स को, शैतान को पहले देख पाते हैं। इंसान तो ऐसे भी नहीं देख पाते अनटिल अनलेस उस लेवल पे नेक हो कि जिन्नात को भी देख पाए, बट अपार्ट फ्रॉम दैट जानवर तो देख ही सकते हैं। एंड मुझे यही लगता है कि अल्लाह सुब्हान ताला ने जानवरों को दिमाग तो नहीं दिया उतना, बट दैट इज़ इन अ वे गुड। बिकॉज सोचो ना दोस्तों, इंसानों में दिमाग आके भी क्या हो गया, ज़्यादातर हेट्रेड एंड दहशत यही सब तो होता है। दिमाग में कुबुद्धियाँ ज़्यादा होता है रादर देन सद्बुद्धि, है ना। आप लोगों को नहीं लगता? मुझे तो बहुत वो लगता है यार, इसीलिए मैं ह्यूमन से ज़्यादा एनिमल्स पे ज़्यादा रिलेट कर पाती हूँ। आप लोग बताइएगा, मे बी आप लोगों में से कोई कोई तो होगा एनिमल लवर तो गिव मी हाई फाइव। नहीं दोस्तों, चलो मैं बता दूँ, ये डॉक्टर शेख सदाम यूट्यूब चैनल का है दोस्तों। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनके यूट्यूब चैनल का लिंक दे दूँगी, आप जाके चेकआउट कीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, मैं वीडियो प्ले करती हूँ। मेरे अजीज दोस्तों, एक हदीस में आता है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जानवरों को कब्र का अजाब और शैतान दिखाई देता है। जी हाँ दोस्तों, अब हम देखेंगे कि जैसे कि अजान का वक्त हुआ है तो हम देखते हैं कुत्ते भौंकते हैं। अब बहुत सारे जानवर हैं वो भी चिल्लाते हैं, लेकिन दोस्तों लाइव आपको एक एक्सपेरिमेंटल बताया जा रहा है कि कुत्ते चुप बैठे हुए थे और अजान के वक्त उनकी क्या कैफियत हुई। तो चलिए वीडियो देखते हैं। क्यूट लगता है मुझे बहुत। أشهد أن لا إله إلا मेरे अजीज दोस्तों, आपने वीडियो में देखा कि कुत्ते चुप बैठे हुए थे, लेकिन जैसे अजान की आवाज आना शुरू हुई कुत्ते गुस्से में आकर भौंकने लगे। मेरे अजीज दोस्तों, आमतौर पर बहुत सारी आवाजें कुत्ते के कान पर गिरती है, लेकिन कुत्ते कोई रिएक्शन नहीं देते। लेकिन जैसे अजान की आवाज आती है वैसे कुत्ते भौंकने लगते हैं। एक हदीस में आता है कि जब मुअज्जिन अजान देना शुरू कर देते हैं तो जहां तक कि अजान की आवाज जाती है उससे कई दूर शैतान भाग जाते हैं।
तो जब शैतान भागते हैं तो कुत्ते को वो शैतान दिखते हैं, तो इसलिए कुत्ते हम देखेंगे कि अजान के वक्त भागते भी है और भौंकते भी है। ये मैंने भी जी हाँ सुना हुआ है। दोस्तों, तो दोस्तों ये था वीडियो जिसमें हमने आपको कुछ अच्छी कोशिश करने की विद प्रूफ बताने की कोशिश की। ओके दोस्तों, तो जैसे हमने देखा कि वो डॉग्स ऐसे ही बैठे हुए थे एंड सडनली वो उठ गए जब अजान जो स्टार्ट हुआ। एंड इनफैक्ट ये मुझे पता था, जब अजान दिया जाता है जितने भी शैतान होते हैं वो भागते हैं एंड दैट इज़ द रीज़न ये जो डॉग्स है वो देख पाते हैं। एंड कभी कभार तो देखने में भी आया है कि डॉग्स भागते हैं उन शैतानों को चेस करने के लिए, है ना दोस्तों जस्ट इमेजिन अल्लाह सुब्हान व तआला ने ऐसे जानवरों को ही मतलब शक्ति दिया है ताकि वो लोग देख पाए, जिन्नात, शैतान, इन सबको। दैट इज़ सिंपली बिकॉज जानवरों में वो उतना दिमाग नहीं रहता टू डिफ्रेंशिएट कि ये बुरा है ये भला है। सो बिकॉज आप सोचो ना, इंसान अगर देख पाते कोई शैतान को तो वो तो अगर कमज़ोर दिल वाला इंसान है तो वो तो वहीं पर कोलैप्स हो जाता या फिर भागता एंड एंजाइटी। बट डॉग्स में एंजाइटी नहीं था इसमें। सो सिमिलरली कोई भी एनिमल में दे कैन नॉट डिफ्रेंशिएट। इसीलिए आप देखो जानवरों का दिल बहुत साफ़ होता है। जैसे डॉग्स हो गया, कैट हो गया, उनके जो मालिक होते हैं तो वो लोग अगर उनसे इल ट्रीट भी करे तो भी वो लोग इतने ईमानदार होते हैं कि अपने मालिक के पास ही वापस जाते हैं। इसीलिए अल्लाह सुब्हान व तआला उनमें ये शक्ति दिया है कि दे कैन सी, दे कैन आगाह कर सकते हैं अपने मालिक को, दूसरे इंसानों को। सो दिस इज़ सो नाइस, है ना। अल्लाह सुब्हान व तआला कितना सोच समझ के सब कुछ बनाया है इस दुनिया में। एंड इसीलिए मुझे ये वीडियो बहुत अच्छा लगा। आप लोग बताइएगा आप लोगों को कैसे लगा। अगर अच्छा लगा है मेरा वीडियो भी तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब कीजिएगा। फ्रेंड्स आई होप आप लोगों ने मेरे डियर जिंदगी चैनल भी चेकआउट किया है। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे चैनल का लिंक डाल दूंगी, आप जाके सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं आऊँगी नई वीडियो लेके, तब तक टाटा, हैव अ नाइस डे, डू स्टे सेफ एंड अल्लाह हाफिज़ दोस्तों।